नमस्कार साथियों, मेरे चैनल कालिका एक्यूप्रेशर में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है। साथियों, इस वीडियो में हम लोग एलर्जी के बारे में जानेंगे। जब हमारा इम्यून सिस्टम किसी चीज़ को एक्सेप्ट नहीं करता है तो वो एक रिएक्शन देता है, इसे हम एलर्जी कहते हैं। एलर्जी किसी भी एज में और किसी भी पर्सन को हो सकती है। एलर्जी बहुत टाइप की होती है, किसी को धूल से किसी को दूध से होती है, किसी को मशरूम से होती है या किसी भी खाने की चीज़ों से एलर्जी हो सकती है। एलर्जी एनिमल से भी होती है, किसी को कुछ दवाइयों से एलर्जी होती है। मीन्स एलर्जी किसी भी पर्सन को कैसी भी एलर्जी हो सकती है। पर्सन को जिस चीज़ से एलर्जी है, अगर वो उसके टच में आता है तो उसके कुछ ही देर बाद से उसकी बॉडी में रिएक्शन होना शुरू हो जाता है। और ये रिएक्शन नॉर्मली क्या होता है, पर्सन की नाक और आँख से पानी आने लगते हैं, उसे छींकें आने लगती है, उसकी बॉडी में गले में ईचिंग सी होने लगती है, किसी को वॉमिटिंग या नौशिया की फीलिंग आती है, पेट में दर्द होने लगता है, लूज़ मोशन होने लगता है। यानी पर्सन टू पर्सन ये अलग अलग एलर्जी के सारे सिम्टम्स आते हैं। एक्यूप्रेशर में दो ऐसे बिंदु हैं जिसे आप लगा के आप अपनी प्रॉब्लम से रिलीफ पा सकते हैं। सबसे पहला पॉइंट है ये हमारी मिडिल फिंगर में के साइड में, यानी स्मॉल फिंगर के साइड में हमें ये यहाँ पे आना है और ये जॉइंट के जस्ट यहाँ पे ऊपर, यानी ना इस साइड जाना है ना इस साइड जाना है, ये यहाँ पे लाइन से आके आपको ये यहाँ पे, ये है हमारा डॉक्टर वॉल का AD1B पॉइंट। ये एलर्जी का बहुत अच्छा पॉइंट है। इसमें आपको येलो ब्योर मैग्नेट लगाना है। ये ब्योर मैग्नेट एक साइड येलो होते हैं और एक साइड वाइट होते हैं। तो इसमें जो वाइट वाला एरिया है वो आपकी स्किन में टच होगा और येलो विजिबल रहेगा। इसके ऊपर हमें लगा देना है। दूसरा पॉइंट है SP10। इसमें भी हमें येलो विजिबल ब्योर मैग्नेट लगाना है। ये हमारा थंब के साइड में होगा और जॉइंट के जस्ट नीचे। ये पॉइंट बायलैटरल है, यानी दोनों हाथों में है। इन पॉइंट्स को आप पूरे दिन भी लगा सकते हैं और मिनिमम 10 से 12 घंटे लगाना है, तो आप रात में लगा दीजिए और मॉर्निंग में निकाल दीजिए। अगर आप किसी चीज़ के टच में आए हैं और आपको लगता है कि उससे आपको एलर्जी है तो आप इमीडिएट इस पॉइंट को लगा लीजिए, तो हो सकता है कि आपको वो एलर्जी रिएक्शन हो ही ना। वेदर चेंज होने के 15 डेज़ पहले से ही ये पॉइंट लगाना स्टार्ट कर दीजिए, तो आपको ये प्रॉब्लम सीवियर नहीं होगी। दोस्तों, आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए। आप अपने अनुभव मुझे कमेंट बॉक्स में लिख कर ज़रूर बताइए। आप हमेशा स्वस्थ रहें, इसी कामना के साथ नमस्कार।